हेलो एवरीवन। तो चलिए देखते हैं आज के लंच की थाली में क्या है। आज की लंच थाली के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पर रखे हैं गर्मा गर्म राइस, और उसके बाद मैंने ये पालक की बहुत ही टेस्टी सी दाल बनाई थी, तो इसे यहाँ रख लेंगे और ये बहुत हेल्दी भी होती है। उसके बाद मैंने यहाँ पर ये क्यूकम्बर, अनियन और टमाटर के साथ मिक्स सारी चीज़ें करके ये बनाया था सैलेड, तो इसको भी यहाँ पे रख लिया है। और उसके बाद ये मैंने शिमला मिर्च के बीच में आलू की स्टफिंग करके बनाई थी, भरवा शिमला, तो उसको भी यहाँ पे ऐड कर दिया। और लास्ट में मेरा फेवरेट है सूजी का हलवा, तो एंजॉय करेंगे। बाय बाय।